Hi friends, this is the lecture number 5, and in this lecture number 5 I will suggest you, before you must go in the lecture number, the previous lecture number 1 and 2, these are the basic lecture, and 2, 3, 4, this is also for the analytic function. We have solved many questions that has come in your IIT JEE and GATE exam, okay, and also we have added some questions from NAPTEL. So we are giving the logic, okay, you have to put our logic in your question, then you can get the solution, okay. So in this lecture we will explain the Milne's Thomson method, okay. What is the Milne's Thomson method? I will explain. By the help of this you can find f of z. Even you have given the examiner, he has asked you, he has given you and he is asking v, and he has given v and he is asking you, or he has given u or v and he is asking f of z. How to find it? So here at first I will explain. I am teaching you wrong or right. Okay. So this is, you know that before I told you any polynomial that is differentiable, continuous, analytic, everything. Okay. The function, this is f of z is equal to z square. This is analytic. This is continuous, this is differentiable, okay. So f of z is equal to z square. After that I have put x plus iy, z is equal to x plus iy, open it, then after that I got this. Here we are looking, aap yahan dekh rahe hain, this u is equal to x square minus y square and v is equal to 2xy, okay. You are looking here, u is equal to this, v is equal to this. Now I will use one method. By the help of that method, I will, at first I will take only u and I will try to get v, and or I will try to get f of z. What is f of z? Z square. By the help of u I will try to get f of z. By the help of, after that I will take v, and by the help of v I will try to get f of z, okay. So in this question, let, after that we have just this question. Maine ye question khud banaya hai, I have taken this question, okay. F of z is analytic. And let, you know, u is equal to x minus y square. The examiner, he has given u and he is asking find v or f of z. Okay. At first you must understand what we are telling. Examiner ne aapko u diya hai, aapko f of z nikalna hai ya aapko v nikalna hai. How? Aap jante hai ki f of z barabar kya hota hai? U plus iv hota hai. Already we know that f of z is equal to u plus iv. Now I will differentiate this function. Okay, so dfz upon dz. After that I am writing this is del fz upon del x. Now everyone is thinking how you can write this one. That is impossible. Del z is equal to, you are writing this. Now already you must go in the previous lecture, I have explained. Okay, so I am writing here x tends to z and y tends to 0. If a function is analytic, the function is differentiable. Differentiable means along any point the tangent is same. Okay, now here we are just thinking that when x path is this, when x tends to z and y is 0. In this condition, y is 0. So you can write del x in dz is equal to dx plus I dy, because z is equal to x plus I y. So dz is equal to dx plus I dy. Okay. So we have written in place of dz, this is 0. So dz is equal to dx. We are just checking along this path. Function is analytic. It means that along every path the tangent is same. Okay. So after then it implies that this function will differentiate with respect to x. Okay. So after kya ho jayega? This is del u upon del x plus I del v upon del x. Why we are using del? Already we have explained. Okay. You must go in the previous lecture. Now, why we have written d? Already we have explained. Okay. This is a function of, here is single value function and this is a multiple value function. Okay. This is function f of xy. Okay. I am not writing. U is equal to, u, actually u is this and v is this. Multiple value function, okay, and this is single value function. Now this
object is analytic. This is analytic. It implies that CR equation satisfied. And what is CR equation? Ux is equal to Vy and Uy is equal to minus Vx. Okay. It implies that examiner ने आपको क्या दिया है? U दिया है. आपको क्या निकालना है? V निकालना है या F object निकालना है? Now you have U, so I will not touch it. मैं इसको touch नहीं करूँगा. But touch किसको करूँगा? इसको touch करूँगा. Because I don't know about V. ठीक हो गया. आप जानते हैं V of x is equal to del u upon del y. This is del u upon del y. So your D F of z upon dz is equal to आपका क्या हो जाएगा? Del F of z अपॉन डेल एक्स. ये आपके क्या किसके बराबर हो जाएगा? दिस ये आपके बराबर हो जाएगा. ये तो आप ऐसे ही रहने दो बिकॉज ये आपका सेम है. प्लस आई डेल यू अपॉन डेल एक्स. डेल यू अपॉन डेल एक्स किसके बराबर हो जाएगा? डेल यू अपॉन डेल वाई. लेकिन माइनस होगा बिकॉज डेल यू अपॉन डेल एक्स इज इक्वल टू डेल यू अपॉन डेल वाई इज इक्वल टू माइनस डेल यू अपॉन डेल एक्स. और डेल यू अपॉन डेल एक्स इज इक्वल टू माइनस डेल यू अपॉन डेल वाई. माइनस को आप कहीं भी रख सकते हैं. तो आपको क्या हो जाएगा? दिस इज माइनस डेल यू अपॉन डेल वाई बिकॉज ऑफ एनालिटिक फंक्शन सेटिस्फाई सीआर इक्वेशन. ठीक है. जिस बच्चे ने गेट क्वालिफाई कर लिया, आईएएस क्वालिफाई कर लिया, इसका मतलब उसने बीटेक किया है. जो फंक्शन डिफरेंशियबल होगा वो यानी कि कंटीन्यूअस होगा. ओके. जो फंक्शन एनालिटिक होगा यानी कि सीआर इक्वेशन सेटिस्फाई करेगा. ठीक है. तो आपको ध्यान रखना है. तो आपका ये आ गया है. अब आपको क्या करना है? इस यू का डिफरेंशिएट करना है विद रेस्पेक्ट टू एक्स और विद रेस्पेक्ट टू वाई. यहां रख देना है. सो दिस इज डेल यू अपॉन डेल एक्स इज इक्वल टू टू एक्स. अगर आप डिफरेंशिएट करेंगे ये तो जीरो हो जाएगा. आप इस फंक्शन का u के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने हैं. u इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. तो डेल यू अपॉन डेल एक्स बराबर क्या आ जाएगा? टू एक्स. और डेल यू अपॉन डेल वाई बराबर क्या आ जाएगा? माइनस टू वाई. तो माइनस माइनस प्लस आपका क्या हो जाएगा? आई टू वाई. ये हो गया आपका. ये बराबर क्या आया है? डी एफ ऑफ जेड अपॉन डी जेड. ये आया था. अब हमने क्या बोला? ये पॉइंट क्या करना है? एक्स इज इक्वल टू जेड कर देना है, वाई इज इक्वल टू जीरो कर देना है. आपका वाई इज इक्वल टू जीरो, एक्स इज इक्वल टू जेड, तो क्या आ जाएगा? टू जेड आ जाएगा. और अगर हम f ऑफ z निकालेंगे तो ये आ जाएगा, इट इज इंडिकेशन ऑफ 2z. दिस इज 2z. ओके. दिस इज 2z एंड dz. ओके. सो 2z dz इज इक्वल टू z स्क्वायर प्लस c. दिस इज z स्क्वायर, c इज कांस्टेंट. सो नाउ यू कैन सी दैट f ऑफ z इज इक्वल टू z स्क्वायर. यानी कि मेरी थ्योरम बिल्कुल सही है. आई एम करेक्ट. सो दिस इज द मिलनीस थॉमसन मेथड. बाय द मिलनीस थॉमसन मेथड यू कैन फाइंड f ऑफ z इवन दे हैव गिवन यू u और v. Now, we will use the same theorem. Now, suppose we are thinking that the examiner, he has given you V. Then, how to find F of Z or how to find V? Now, you can, आपको ये दिया है, आप Z square को खोलेंगे, आपको U और V दोनों मिल जाएंगे. आपके पास F of Z है, आप U और V निकाल सकते हैं, no problem. ठीक है? तो हम क्या करेंगे अब हम? Next question में, हम एक नया question बनाते हैं इससे. आपको दिख रहा है क्या U है, क्या V है. हम यहाँ question ले रहे हैं. हमारे पास मानते हैं लेट f ऑफ z इज एनालाइटिक. ओके. एंड लेट आपका क्या है? v इज इक्वल टू आपका क्या है? 2xy. हमको साफ दिख रहा है v इज इक्वल टू 2xy है. तो fz क्या होगा? आई डोंट नो. मान लेते हैं नहीं, हमको मालूम नहीं है. नाउ ही इज आस्किंग दैट फाइंड f ऑफ z. आपसे पूछ रहा है फाइंड f ऑफ z निकालो या फाइंड v निकालो, u निकालो, कुछ भी निकालो. ऐसा आपसे ऐसे बोल रहा है. तो कैसे करेंगे? देखो हम अगेन बोलेंगे. आप जानते हैं f ऑफ z इज इक्वल टू u प्लस iv होता है. ठीक हो गया. अगेन हम सेम बोलेंगे. अब हम क्या करेंगे? इस फंक्शन का डिफरेंशिएट करेंगे. यानी कि d f z अपॉन dz ये बराबर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा डेल f z अपॉन डेल ऑफ x, जहां पर आपका x इज इक्वल टू z है और y इज इक्वल टू 0 है. यानी कि ऐसा ही बोल सकते हैं x converging to 0 and y converging to 0. ठीक है. x converging to z, sorry, and y converging to 0. In this condition, you have to differentiate this with respect to x. Same condition है, हम द्वारा वही चीज यूज कर रहे हैं. ठीक है. ऑलरेडी वी हैव एक्सप्लेन एवरीथिंग. ये सारा चीज वही एक्सप्लेन कर रहे हैं. फिर ये सीआर इक्वेशन सेटिस्फाई करेगा. इट विल सेटिस्फाई सीआर इक्वेशन. समथिंग रॉन्ग इन दिस चॉप. It will satisfy CR equation. तो CR equation क्या होता है? Ux is equal to Vy, है ना? And
uy इज इक्वल टू माइनस वी एक्स होता है, ये होता है। तो हमने क्या किया, हमारे पास क्या है, v है, हमको u मालूम नहीं है, वी डोंट नो u, सो हियर वी हैव रिटन दिस इज डेल u अपॉन डेल x एंड डेल v अपॉन, सो वी विल रिमूव दिस वन, वी विल नॉट टच दिस वन, हमारा क्या हो जाएगा, दिस d f z अपॉन डी जेड बराबर क्या रखा हमने, ये रखा है डेल f z अपॉन डेल x, और यहां पर हमने क्या लिखा है, x टेंस टू z किया है और आपका y टेंस टू 0 किया है, और आपका क्या हो जाएगा, दिस इज डेल u अपॉन डेल x प्लस आपका क्या है आई डेल यू अपॉन डेल एक्स, डेल यू अपॉन डेल एक्स क्या आएगा, डेल यू अपॉन डेल वाई, ठीक है, प्लस डेल यू अपॉन डेल वाई, ठीक है, आपका यू वाई, आपका क्या है वी एक्स इज इक्वल टू यू वाई है, लेकिन ये क्या है माइनस में है, अगेन यू विल राइट हियर माइनस और आई, ठीक है, वही सेम हमने रख दिया। अब हम क्या करेंगे, हमको क्या दिया है, वी बराबर दिया है, हमने गलत कर दिया, हमको v बराबर दे रखा है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, हमको यहाँ v बराबर दे रखा है, he has given us v, so हम v को टच नहीं करेंगे, ठीक है, आपका डेल v अपॉन डेल x i, हम u को टच करेंगे, ux is equal to क्या होता है, ux is equal to this is u, ठीक है, ux is equal to vy, तो आपको क्या हो जाएगा, this is vy, डेल v अपॉन डेल y, ठीक है, प्लस i डेल v अपॉन डेल x, तो ux is equal to vy हमने रख लिया, तो दोनों जगह आप देख रहे हैं v है already he has given us v, now you have to differentiate this v with respect to y and x, then after that you have to put here, तो आपका del v upon del y कितना हो जाएगा, आपके पास u v बराबर ये है, इसका हम differentiate करेंगे y के respect में क्या क्या आएगा 2x आएगा plus i, और आपका v का अगर हम x के respect में करेंगे तो क्या आएगा 2y आएगा, 2y आएगा, ठीक हो गया फिर, और अब हम क्या करना है, हमको x बराबर z करना है और y बराबर 0 करना है, तो y बराबर 0 करेंगे तो गैप ये आपका x आ जाएगा z आ जाएगा, यानी कि d f z upon d z बराबर क्या आ जाएगा 2 z आ जाएगा, यानी कि f of z बराबर क्या आ जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ 2 z d z आ जाएगा, जो आ जाएगा आपका z स्क्वायर प्लस c, नाउ यू कैन सी दैट वी हैव एवलुएटेड f of z, तो हमने देखा कि हमको u दो चाहे v दो, हमारा फंक्शन क्या था f of z स्क्वायर, हमारे पास ये था, हमको u दिया था और हमने v निकाल लिया, v भी निकाल लिया, f of z निकाल लिया, और आपको v दिया था और हमने f of z निकाल लिया, तो हमने देखा कि दोनों में हमारा क्या है, our theorem is correct, it means that I am correct, okay, now आपका हम एक नेपकल का क्वेश्चन लेंगे और आपका यूनिवर्सिटी का एक क्वेश्चन लेंगे, वही चीज हम यहाँ पर एक्सपेरिमेंट करेंगे, आई विल यूज द सेम एक्सपेरिमेंट, आई विल चेंज द क्वेश्चन, ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा चेंज कर रहे हैं, हमने क्या लिख दिया क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन आपका यही रहेगा, हम समथिंग वी आर चेंजिंग, इस क्वेश्चन में हम कुछ चेंज कर देंगे, हम लेट बोलेंगे, लेट f ऑफ z इज एनालिटिक एनालिटिक एंड u इज इक्वल टू ही हैज गिवन द रियल पार्ट इज दिस एंड द ही कैन गिव यू रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट, द रियल पार्ट ऑफ f ऑफ z इज ही हैज गिवन यू दिस क्वेश्चन साइन 2x ही हैज गिवन यू साइन 2x अपॉन कॉस हाइपरबोलिक 2y माइनस, ठीक है, आपको क्वेश्चन दे रखा है माइनस कॉस 2x, ठीक है, एंड ही इज आस्किंग फाइंड f ऑफ z, लेट f ऑफ z इज एनालिटिक एंड रियल पार्ट ऑफ इज दिस, देन फाइंड f of z, what is f of z he is asking, maybe he can ask what is v, okay, आपको कुछ भी दे सकता है, हमने सारा आपको करके दिखा दिया है, हम क्या करेंगे, सेम करेंगे, सेम क्वेश्चन हम दोबारा कर लेंगे, f of z is equal to u plus i होता है, आपका ये बराबर ये होता है, ये already we have explained, ये आपका यही रहेगा, f z is analytic, so CR equation satisfy करेगा, तो ux is equal to vy होगा, u y is equal to minus vx होगा, तो आपका del of f z is equal to this, this is equal to del u upon del x आएगा, क्योंकि u दे रखा है, आपको u दिया हुआ है, ठीक है, तो हमारे क्या होने चाहिए, दोनों जगह u होने चाहिए, हमको v घटाना पड़ेगा, क्यों vx is equal to क्या हो जाएगा, vx is equal to minus del u upon del y, इसके बाद आपको क्या करना है, after then this, after then now, इसके बाद हम इसको छोड़ देते हैं, okay, now I am solving the remaining part here. रिमेनिंग पार्ट क्या होगा आपका, बहुत ही आसान है, यू हैव टू डिफरेंशिएट एंड पुट द वैल्यू हियर, ओके,
वेरी वेरी सिंपल, आपको क्या करना है, यू हैव टू डिफरेंशिएट, ओके। आपको देखो क्या करना है, यू को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है इस फंक्शन को। हम जानते हैं कि आपका डी एफ वन एक्स अपॉन डी एक्स हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं एफ टू एक्स बराबर क्या होता है, फर्स्ट फंक्शन हम डी अपॉन डी एक्स करें दो फंक्शन का, फर्स्ट फंक्शन सेकंड का डिफरेंशिएशन, सेकंड का डिफरेंशिएशन डी अपॉन डी एक्स एफ वन एक्स, फर्स्ट फंक्शन सेकंड डिफरेंशिएशन माइनस सेकंड फंक्शन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन अपॉन एफ टू सॉरी अपॉन एफ टू एक्स का होल स्क्वायर। ये आपने पढ़ा होगा स्कूल, फर्स्ट फंक्शन सेकंड का डिफरेंशिएशन माइनस सेकंड फंक्शन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन अपॉन होल स्क्वायर, ओके। सो नाउ वी हैव टू फाइंड डेल यू अपॉन डेल एक्स, सो डेल यू अपॉन डेल एक्स बराबर फर्स्ट फंक्शन कॉस हाइपरबोलिक टू वाई माइनस कॉस टू एक्स, फर्स्ट फंक्शन डिफरेंशिएशन ऑफ दिस साइन टू एक्स इज इक्वल टू कॉस टू एक्स, टू कॉस टू एक्स, ओके। फर्स्ट फंक्शन सेकंड डिफरेंशिएशन, ठीक है, माइनस सेकंड फंक्शन माइनस साइन टू एक्स और फर्स्ट का डिफरेंशिएशन इसका डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो इसका हमको क्या करना है, एक्स के रेस्पेक्ट में करना है ये जीरो, एक्स के रेस्पेक्ट में करना है ये, तो यानी कि माइनस माइनस प्लस, क्योंकि सी का डिफरेंशिएशन क्या होता है कॉस एक्स का माइनस माइनस साइन एक्स, तो आपका क्या हो जाएगा टू साइन स्क्वायर एक्स ये आ जाएगा। तो क्या हो गया आपका, फर्स्ट फंक्शन सेकंड का डिफरेंशिएशन माइनस सेकंड फंक्शन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, इसका क्या हो जाएगा कॉस टू एक्स इक्वल टू साइन टू एक्स और टू एक्स इक्वल टू टू, तो साइन एक्स क्या हो जाएंगे साइन स्क्वायर एक्स हो जाएंगे, अपॉन क्या हो जाएगा आपका अपॉन इसका होल स्क्वायर, यानी कि कॉस हाइपरबोलिक टू वाई माइनस कॉस टू एक्स का होल स्क्वायर। एक काम करते हैं, वी विल पुट द वैल्यू क्या एक्स इक्वल टू जेड और वाई इक्वल टू जीरो, ठीक है। अगर हम y is equal to 0, x is equal to z करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा del u upon del x, आपको क्या करना है x is equal to z करना है y is equal to 0, cos 0 is equal to 1 minus cos 2z, cos 2z हो गया फिर क्यों कर रहे हैं आप जानते हैं 2 cos 2z, आपका क्या sin 0 is equal to sin, ये क्या हो जाएगा minus 2 sin square 2z, this is z, ध्यान रखना you have to put in place of x you have to put z, in place of y you have to put 0, y already we have explained, okay. So after then aapke kya ho jayega upon niche dekhiye kya hai y is equal to 0 cos 0 is equal to 1, okay, minus cos 2z ka whole square, theek hai, ye aa gaya aapka. Hum kya karenge, hum multiply karenge, to aap dekho gaur se dekho isko, shortcut maar rahe hain, इसको यहां मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा 2 cos 2z एंड दिस इज cos स्क्वायर 2 cos स्क्वायर 2z sin स्क्वायर 2z, तो cos स्क्वायर थीटा प्लस sin स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1, तो आपको क्या हो जाएगा ये माइनस है तो क्या हो जाएगा माइनस 2 हो जाएगा, ठीक है। और गौर से देखो इसको, नीचे भी सेम है तुम्हारा 1 माइनस cos 2z का होल स्क्वायर। एक काम करते हैं माइनस कॉमन ले लेते हैं, माइनस 2 कॉमन ले लेते हैं, तो एक माइनस 2 कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस 2 कॉमन लिया तो ये माइनस हो जाएगा ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, देखो सेम हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो क्या आ जाएगा दिस इज माइनस 2 अपॉन आपका क्या हो जाएगा 1 माइनस कॉस 2z का बस समथिंग, दिस इज योर आंसर। सो हमने क्या निकाला डेल यू अपॉन डेल एक्स निकाल लिया, अब हमको क्या निकालना है, हमको सेम ये निकालना है दिस डेल यू अपॉन डेल वाई, तो आपका डेल यू अपॉन डेल वाई बराबर क्या होगा, देखो आप फर्स्ट फंक्शन दिस हमको y के रिस्पेक्ट में करना है, फर्स्ट फंक्शन cos हाइपरबोलिक 2y माइनस cos 2x माइनस cos 2x और इसका डिफरेंशिएशन करना है y के रिस्पेक्ट में तो 0, ठीक है, माइनस फर्स्ट फंक्शन सेकंड का डिफरेंशिएशन सेकंड फंक्शन sin 2x, ठीक है, और फर्स्ट का डिफरेंशिएशन इसका डिफरेंशिएशन करना है इसके रिस्पेक्ट में y के रिस्पेक्ट में ये 0 y के रिस्पेक्ट में यानी कि cos बराबर क्या होगा माइनस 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 प्लस और cos हाइपरबोलिक बराबर क्या होगा sin हाइपरबोलिक 2y sin hyperbolic 2y और 2 का 2 आ जाएगा अपॉन आपका क्या हो जाएगा दिस का होल स्क्वायर cos hyperbolic 2y और आपका माइनस cos 2x का होल स्क्वायर। अब हमको क्या करना है, नाउ
we have to put x is equal to z and y is equal to 0. आप x is equal to z करो और y is equal to 0 करो, cos 0 is equal to 1. ओके ठीक है, ये तो पहले 0 है, गेम खत्म. और साइन साइन 0 is equal to 0, तो क्या आपको क्या मिल रहा है, 0 मिल रहा है. ओके तो आपका क्या हो गया, दिस वैल्यू क्या आ रही है, डेल यू अपॉन डेल एक्स का क्या आ रहा है, माइनस 2 अपॉन आपका क्या आ जाएगा, 1 माइनस cos 2z ये आ जाएगा, और माइनस i इंटू 0 आपका 0 है ऑलरेडी, आप देख सकते हैं दिस डेल यू अपॉन डेल वाई इक्वल टू 0. ठीक है, अब हम जानते हैं कि cos 2 थीटा के तीन फॉर्मूले होते हैं. cos 2z इज इक्वल टू क्या होगा, एक तो होगा आपका cos 2 थीटा इज इक्वल टू 2 cos स्क्वायर थीटा माइनस 1, 2 cos स्क्वायर थीटा माइनस 1 एंड 1 माइनस 2 sin स्क्वायर थीटा, इन प्लेस ऑफ थीटा आई एम राइटिंग z, cos स्क्वायर थीटा माइनस sin स्क्वायर थीटा. ओके सो इन प्लेस ऑफ थीटा वी हैव रिटन z. ठीक है, तो अगर हम वैल्यू को हमको 1 कैंसिल करना है, वी हैव टू कैंसिल दिस 1. ओके तो हमको 1 कैंसिल करना है, तो हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले को यहां रखेंगे, तो 1 माइनस 1 कैंसिल, माइनस माइनस प्लस 2 और sin स्क्वायर 2z. ठीक है, या आपका आ गया, तो बराबर क्या आ गया तुम्हारा, आपका माइनस तो बाहर आ गया और 2 था और आपका पहले से ही 2 है, 2 से 2 कैंसिल और sin स्क्वायर z, 2 से 2 कैंसिल, 1 माइनस sin इज इक्वल टू माइनस cos स्क्वायर z. अब हम क्या निकालना है, ये निकालना है, तो f ऑफ z बराबर क्या हो जाएगा, f ऑफ z इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ इसका माइनस cos स्क्वायर z dz. तो अगर हम इसका इंटीग्रेशन निकालेंगे तो cos स्क्वायर का होता है तुम्हारा cot z होता है. ठीक है, और cot z होता है माइनस होता है, माइनस माइनस प्लस प्लस c, दिस इज योर आंसर. सेम क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन इट हैज आस्क्ड इन नेपटल. ओके ऑलरेडी वी हैव सॉल्वड अ लॉट ऑफ नेपटल क्वेश्चन. ठीक है, तो आपको लॉजिक रखना है, मैं आपके लिए यहां पर जो लेक्चर्स शो कर रहा हूं आपको लॉजिक अपनी मेमोरी में रखना है. दे विल चेंज द क्वेश्चन इन प्लेस ऑफ साइन थीटा, आफ्टर देन दे विल राइट ई टू द पावर एक्स लॉग एक्स. ओके दे विल चेंज द क्वेश्चन, दे विल चेंज द फंक्शन, बट लॉजिक इज सेम. हाउ टू सॉल्व सच टाइप ऑफ क्वेश्चन ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड. ओके आई थिंक दैट यू आर गेटिंग आवर कॉन्सेप्ट, दैट विल ऑल्सो हेल्प. You have to use this manner in your exam. Even you are preparing for the your university exam, even you are preparing for your competition exam, okay? Even you are preparing for CSIR exam, okay? Any exam, GATE exam. So, आपको ये logic अपने memory में put करना है और आपको use करना है, and you have to also, और इतना university के exam में आपको पूरा prove करने के लिए calculation करना है, लेकिन competition में आपको बहुत सारी चीजें skip करनी है. तो how to skip? ये आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो कुछ सीख जाएंगे कि किसी चीज को स्किप कैसे करते हैं. ओके ओके थैंक यू सो मच.